बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग गाड़ी से होंगे। तो आज फाइनली काफ़ी दिनों के बाद सूरज देखने को मिला है। कल भी सूरज निकला था और आज भी निकला है। बाकी धूप के अंदर आपको पता है जो सुकून मिलता है वो ऐसे नहीं सुकून मिलता। तो सुबह धुंध थी, अभी देखें सूरज निकला है। मैं कहता हूँ चस आ गई है। तो अभी आप मेरे बाल देख सकते हैं कितने बड़े हो गए हैं। अभी चलते हैं और बाल कटवा के आते हैं। सबसे पहले तो ऐसे बंदा नुस्ती लगता है, जैसे बंदा सुस्त नहीं होता। बाइक चलाने का दिल तो नहीं करता सर्दियों में, लेकिन क्या करें, मजबूरी है, जाना पड़ता है। और आज वैसे भी धूप निकली हुई है। बाकी बाइक का सर्दियों में नाम सुन के ना डर लगना शुरू हो जाता है। बाइक चलाने का दिल ही नहीं करता सर्दियों में। जब मुंह के ऊपर ठंडी हवा पड़ती है ना, तब पता चलता है कि बाइक चलाना मुश्किल है या आसान है। पहले शौक ही बड़ा बाइक चलाने का। मुझे तो सीख लिया ना, तू माफ़ी मांगने हैं, कहना बाइक नहीं सीखनी चाहिए। अभी अपनी निकालते हैं फरारी और निकलते हैं बाल कटवाने के लिए। नाउ सर्दी। आपको पता है कि एक लड़का है हमारा जिसका नाम है हमजा। वो आज फिर नानके टुट गया। मैं कॉल की थी, मैं कितने में कहना नानके आ गया वहाँ। मैं ठीक हो गया, ओके कर फिट। और बस आए दिन नानके गया होंगे, की करे बंदा होता इस वास्ते। हूँ मैं कल ही आने वाल कटान, नाल मेरे कोई नहीं है। A few moments later. अभी यहाँ से वाल कटवाने थे, ये दुकान बंद है। अभी दूसरी के ऊपर देख के आते हैं, अगर वो भी बंद ना हुई तो दो बंदे बंद ही रह देने ज़्यादा। A few moments later. मेरे को जैकेट ना पा के ठंड लगती पी चलिए मेरी। मैं बाल ना फस जान, पर गलती हो गई जैकेट। अल्हम्दुलिल्लाह जी, बाल चाल कटवा लिए हैं। अभी आ चुका हूँ मैं खेतों के अंदर। धूप अभी बिल्कुल कम हो गई है। अभी सूरज ग्रूब होने वाला है, इसलिए अभी धूप बिल्कुल कम है और सर्दी। मैं कहना गलती कर ली मैं नहाने वाली। मैं तो क्या कि ईद नेड़े ही है, पर नहीं, कम नहीं चलना अज, वाल चुभन लग पे हैं। मैं चलो ईद नेड़े ही है, ईद तो ही नहा लाँगे, पर नहीं नहाना पे है। बाकी इस दफ़ा हेयर कट मेरी मर्ज़ी की हुई है, क्योंकि पहले मनी ने काटे थे तो उससे मैंने काफ़ी देर के बाद कटवाए थे, तो उसको पता नहीं था कि कैसे काटना। अभी मैं अपने पसंद के बार्बर के पास गया हूँ। मैंने दो रखे हुए हैं, एक बंद हो दूसरा। एक की दुकान बंद थी, अभी दूसरे के पास गया हूँ, वो भी सही काट तो उसको पता था। चेक करें, इस दफ़ा हेयर कट अपनी मर्ज़ी के करवाई है। नहीं तो पिछली दफ़ा जब मनी ने काटे थे ना बाल, मुझे अच्छे नहीं थे लगे, बहुत जो ना उसने रगड़ दिया था साइडों से। इस दफ़ा मैंने, वैसे मन्नी भी सही काटता है, उसको भी पता, अगर मैंने बताया होता कि इस तरह काटना तो फिर उसने भी सही काट देने थे, लेकिन मैंने उसको बताया नहीं था। मुझे पता था इसको पता होगा, लेकिन उसको पता नहीं था, तो उसने सारे ही जो ना रगड़ दिया था इधर से। अभी अपने नाले के अंदर मछलियाँ पकड़ रहे हैं, तो अभी मैं उधर ही जा रहा हूँ देखने के लिए, क्योंकि उन्होंने जाल लाया है एक जदीद तरीके का। पहले मैंने वीडियोज़ में देखा हुआ है, रियल में नहीं देखा। अभी चलते उधर देख के आते हैं कि उन्होंने कितनी मछलियाँ पकड़ी अपने नाले से, और उस जाल से कैसे मछलियाँ पकड़ते हैं। अभी पहुँचते उधर। नहीं औखा होंगे मैं उस्ताद ना दी मच्छियां वेखण, तो कहण डे ने कि मैनू ये जाल सुट्टन की जाच नहीं है। असल जी जाल औखा होंगे सुट्टना, तरीका होना चाहिए इन्हू सुट्टन वास्ते। तो उस्ताद कहते ने ये असी जाच से इन्हें सानू भी नहीं जाच। उस्ताद हरी जाल सुट्टन लगे। यह जाल जेड़ा ना खिलड़ के सुट्टना पैंदा है, जिहदी वजह तो औखा होंदा है। अजे अगर उस्ताद हरी गेंद सुट्टदे ने, उन्होंने भी सही जाच नहीं है। फुल वाला लेखा जेड़ा ना खिलरदा है, फिर ही मच्छी सही आंदी है। वेख्यो कि खिलरदा जाल फुल वाला लेखा।
यार इंज खिलारना था। ठीक हो गई जाच तो आई गई उस्ताद जी थानू? मैं थोड़ी बहुत जाच तो आई गई। सही। हाँ जी हूँ उस्ताद जी बाहर कड्ढा लगे जे को मच्छी निकल आई बिचों ते मच्छी है जाल ना भरी आंदी है जे अगर बंदे नू जाच होए जाल खिलारन दी। कोई फसी हुई मच्छी तो उस्ताद धरी बाहर कड्ढणगे ते विच फस जाएगी। हो जी आ गई एक डोली हरे। अभी मैं जा रहा हूँ वापिस। उनको मैंने पूछा जाल कितने का आता, तो उन्होंने बोला कि 9,000 का जाल मैंने लिया। उन्होंने कहा कि मैं आपके साथ झूठ नहीं बोल रहा। कुछ लोग होते हैं वो कहते हैं कि 9 का लाख, कहते हैं कि हमने 10 का लाया है 11 का लाया है, तो मैं झूठ नहीं बोलता। तो उन्होंने कहा ठीक है 9,000 का जाल आता ये वाला। ये मैंने वीडियोज़ में देखा था, रियल में नहीं था देखा। तो आज रियल में भी देख लिया और साथ आपको भी दिखा दिया। वीडियोज़ में पहले कितनी बार देखा है लेकिन रियल नहीं देखा, तो आज रियल भी देख लिया। जाल इसके साथ मछली बहुत ज़्यादा आती है अगर बंदा फेंकने का शौकीन आदी हो, अगर बंदे को जाच हो ना, सही तरीका हो फेंकने का, तो इसके साथ मछलियाँ बहुत आती। ये वाला जाल ऐसे फूल की तरह खिलता है और नीचे जाता है जब तो क्लोज हो जाता है। जब रस्सी खींचना तो वो जाल क्लोज हो जाता है। अभी मैंने रियल अब देखा है, पहले मुझे पता था कि ये नीचे ऐसे ही रहता है, जब रस्सी खींचते हैं तो उसके अंदर मछलियाँ आ जाती हैं, लेकिन ऐसा नहीं है, ये नीचे जाके क्लोज हो जाता है। वो भाई बोल रहे थे कि मुझे भी खुद नहीं जाच, मैंने तकरीबन हफ्ता डेढ़ ही हुआ अभी नया लिए। तो वो सुबह के आए हैं तो कह रहे हैं कि अभी हमने थोड़ी सी मछली पकड़ी, इतनी ज़्यादा नहीं पकड़ी। एक और होता है वो मैंने रियल में देखा है, खोंचा नहीं होता जिसके नीचे चूज़े भी रख लेते हैं, वो वाला लकड़ियों का, उसके साथ भी मछलियाँ पकड़ती है इधर से, वो मैंने देखा भी है इधर अपने नाले के ऊपर ही। तो ये भाई ये वाला जाल मैंने फर्स्ट टाइम देखा है, तो आज ये भी देख लिया, आपको भी दिखा दिया। आप में से किसने फर्स्ट टाइम देखा है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो बाकी अभी शाम हो गई है, तो खैर आज का व्लॉग यही खत्म करते हैं। उम्मीद है कि आपको व्लॉग अच्छा लगा। अच्छा वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अल्लाह हाफ़िज़, मिलते हैं आपको नेक्स्ट व्लॉग में। बाकी इंशाल्लाह कल फिर व्लॉग आएगा। कल हमारा व्लॉग नहीं था आया, इंशाल्लाह आ जाएगा और फिर अब डेली व्लॉग स्टार्ट कर देंगे इंशाल्लाह। अल्लाह हाफ़िज़।